बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हमने ये एक पुडिंग रेडी कर ली घर में, जिसकी रेसिपी मैं आपको नहीं दिखा सका। इसके लिए मैं आपसे माजरत करता हूँ, लेकिन इसका जो मेन्यू कार्ड है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बिल्कुल दे दूँगा। इसको देखकर आप चिकन टिक्का बिरयानी बना सकते हैं आसानी से। बहुत लजीज, बहुत डिलीशियस, बहुत टेस्टी चिकन टिक्का बिरयानी बनी है। और ये हमने सिंधी बिरयानी मसाला के साशे से तैयार की है। शान का ये सिंधी बिरयानी मसाला है। इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, लाइक्स लगाएं, शेयर करें, फीडबैक दें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।